हेलो दोस्तों, तो आज अपने पास आया था कंप्रेसर। काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ थी, तो चलो करते करते दिमाग में आया कि आपके लिए एक वीडियो बना दिया जाए। तो देखिए, किसी भाई ने इसके अंदर ना छिक्के डाल रखे हैं, देख पा रहे हो यहाँ पे आपको अपना दिख रहा है वो, ठीक है ना। तो ये दोनों बाल्ब के अंदर यहाँ पे बाल्ब होते हैं, मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। पूरे लास्ट वीडियो देखिएगा। गैसकट देखिए कैसे का डाल रखा है बना करके। तो देखिए, काम तो बंदा ने किया है, लेकिन जैसा दिमाग हो, जहाँ हथियार हो, बंदा वैसे काम करता है। तो चलो कुल मिला के तो इसके अंदर देखिए कितनी प्ले है इसके अंदर। तो थोड़ा हिल भी रहा है, तो बाकी आपको पूरा क्लियर करवाऊंगा मैं। तो अभी हम इसकी स्लीव वगैरह उठा रहे हैं, उससे पहले हम इसका तेल निकाल लें। तो पूरा आपको बताऊंगा कंप्रेशर का काम कैसे होता है। भाई आपके पास आप टायर का काम कर रहे हो, आपके पास एक सिंगल पिस्टन वाला है, तो उसका आज वीडियो बना रहा हूँ मैं। पहले मैंने दो वाला बना रखा है वीडियो, आप देख सकते हो जा कर के हमारा चैनल पे। तो भैया ये हम स्लीव वगैरह इसकी उठाएंगे, थोड़ा चपकाया हुआ है ज़्यादा गूंद लगा करके, ग्लू वगैरह। तो चलो पहले हम इसको पूरा अच्छे से आपको दिखाते हैं खोल करके कैसे खोलना है। तो अब जस्ट आपने सबसे पहले तेल ही निकालना है। हमने थोड़ा लेट हो गया वीडियो बनाने में, तो ऐसे तेल निकालिए। यहाँ पे 15 नंबर का बोल्ट लगा होगा आपका, देख लीजिएगा कौन से नंबर का है। तो उसको खोलिए, नीचे में एक बोल्ट रहता है, ठीक है भैया। तो बाकी आपको खोल के पूरा चेक करवाऊँगा मैं, वीडियो में बने रहिए। तो एक एक करके दिखाऊंगा। अभी स्लीव में मैं चेक कर रहा हूँ कि उसमें स्लॉट बनने हुए हैं, कट लग गया अंदर में। तो या तो कचरा आ गया या गर्म हो के ये वो हो गया। अभी हल्की हल्की थोड़ी हिट कर रहे हैं हम इससे, तो ये थोड़ा ढीला पड़ जाएगा, तो हम इसको उठा देंगे। अभी मैं थोड़ा पकड़ रहा हूँ, तो इधर भी चोट लगा रहा हूँ हल्की हल्की। तो भैया इसको थोड़ा ज़्यादा टाइट है, ठीक है ना। तो इसमें ग्लू ज़्यादा लगी हुई है, तो हम उसको थोड़ा सा फिर से चोट मार के हिलाते हैं, ठीक है। अब ये हिल गया है, तो अभी हम इसको उठा दिए हैं। तो देखिए ये पिस्टन अपना, तो और ये स्लीव है अपनी। तो देखिए मैं कोई वो नहीं दिखा रहा हूँ कि उठाया कुछ दिखाया कुछ। तो देखिए इसके अंदर पूरे स्लॉट बने हुए हैं, तो एकदम से ये कट चुका है, तो पिस्टन बोर होगा इसमें। तो हम इसको करते हैं अब साइड में। तो अच्छे से देख लीजिए कैसे उसके अंदर कट बने हुए हैं, ठीक है ना। अभी आ जाइए पिस्टन पे। तो पिस्टन के अंदर भी देखिए, तो देखिए काफ़ी ज़्यादा पिस्टन तो वैसे साफ़ है, ज़्यादा स्लॉट नहीं है। वो जो स्लीव में बने हुए हैं कट, उसके कारण ही इसमें बना हुआ है। तेल इसके ने ऊपर उठाया हुआ है, देख पा रहे हो इसके अंदर कितने ज़्यादा कट लगे हुए हैं, कितनी ज़्यादा घिस चुकी है ये स्लीव। तो इसको देखिए। अब हम इसकी प्ले दिखा रहे हैं। देखिए नीचे वाले कनेक्टिंग रॉड का बैरिंग की प्ले तो पूरा ख़त्म है। तो चलो हम धीरे धीरे करके सारा खोलेंगे, आपको दिखाएंगे भी, ठीक है ना। तो चलो सबसे पहले हम इसी को रिमूव करेंगे। तो काफ़ी ज़्यादा ढीला है, तो हम इसको पहले इधर से इसके नट बोल्ट सारे ढीले कर लेते हैं, ठीक है ना। ये वाले प्लेट वाले, तो प्लेट बाहर निकल जाएगी ईजिली, ये बना सारा ये बाहर आ जाएगा कनेक्टिंग रॉड इसकी पिस्टन की, ठीक है भैया। तो इसमें 15 नंबर के सारे लगे हुए हैं, सारे डीले कर दे, ठीक है। अभी आपको लास्ट में सारा कुछ बताऊंगा मैं, वीडियो में बने रहिए। तो जल्दबाजी में आके स्किप मत कर देना। आपके पास कंप्रेशर है तो ज़रूर आप अपना कर सकते हो, हमारे से दूर बैठे हो, ठीक है ना। आपके नज़दीक में कोई भी है, या आप खुद कर लीजिए देख करके, या फिर आपके पास मिस्त्री है तो उससे करवा लीजिए, ठीक है भैया। तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल मिल जाएगा, कैसे होता है, क्या होगा, कैसे नहीं होगा। तो भाई सबसे बड़ी बात हम कर लें इसके ऊपर, ये ख़राब क्यों हुआ। तो भाई ये ख़राब होने का कारण ये होता है कि हम इसको लॉन्ग यूज़ करते हैं, और आपके ये कंप्रेशर के बाद टैंकी के जो हवा जाती है उसके बीच में एक बाल्ब लगा रहता है। आप बाल्ब नहीं लगवाते हो, तो उसके कारण ये ओवर हवा भी बनाता है और हवा भरता भी है, ठीक है ना। दोनों काम करता है, झेलता भी है बाल इसका जो हेड पे लगा हुआ है, हवा भरता भी है। तो देखो उसको फ्री करना होता है। तो देखिए हम इसको ऐसे ही बाहर निकाल लिए, देख पा रहे हो आप कितना इजीली ये बाहर निकल गया। तो ये कौन में काफ़ी ज़्यादा देखिए बैरिंग की कौन कितनी घिसी हुई है, देख पा रहे हो आप, ये बैरिंग है इसका। तो हम इसमें सारे ये बैरिंग चेंज करेंगे अच्छे से, ठीक है ना। अब ये देखिए बैरिंग, ये ऐसे तो बाहर नहीं आएगा, इसको दूसरे तरीके से थोड़ा सा हिट करके बाहर निकालते हैं, ठीक है भैया। तो ये ख़राब होता है भाई साहब, आपको बाल्ब लगाना चाहिए, और जितना चाहिए कंप्रेशर को आपको हवा चाहिए उसी हिसाब से कंप्रेशर सेट अपना चूज़ करिए, ना कि छोटे को ज़्यादा काम लेकर के आप फ़ायदा लीजिए। ऐसा कुछ नहीं होगा, आपका एक तो नुकसान में पैसा चला जाएगा, जैसे अभी ये भाई कर रहे हैं, ठीक है ना। इन्होंने ख़रीदा था कहीं से, और खुद ही सर्विस भी नहीं किए, कुछ भी नहीं, ऐसे उठा के ले आए। अगर ये हमारे को चेक करवा लेते तो जा कोई टिप्स ले लेते, वीडियो भेज देते, भाई साहब ये ऐसे कर रहा है, तो हम उनको मना कर देते। तो चलो ये ले भी आए, तो इन्होंने खुद ही, इनके पास मिस्त्री था उस भाई ने, कुछ भी चलो जो भी किया अच्छा किया, मैं गलत नहीं कहूँगा उसको। जितना नॉलेज होता है बंदा उतना काम करता है।
तो देखिए ये नट वगैरह हमने इसको ऐसे होता है, इसको ऐसे खोल दिया है। तो इसके अंदर चाबी थी, बहुत अच्छा काम किया हुआ है चाबी वाला। इसमें कुछ बंदे ऐसे ही ठोक देते हैं, वो अच्छा नहीं रहता है। तो चाबी वाला सिस्टम अच्छा रहता है, तो स्लिप भी नहीं होता, नट भी नहीं खुलता। ये इसकी चाबी है, की बोल देते हैं, ठीक है भैया। तो ये सारा हमारा खुला हुआ है। तो अभी हम इसको बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के बाद आपको दिखाते हैं हम इसके सारे बोल्ट खोलेंगे। सील वगैरह यहाँ से पूरी कटी पड़ी है इसकी, यहाँ से, ठीक है ना भैया। तो इसके सारे बोल्ट फिर उधर वाले जैसे खोले थे, अभी इधर वाले खोलेंगे। खोलने के बाद आपको फिर दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है भैया। तो ये यहाँ पे बैरंग है इसका, अभी तक निकला नहीं है, ठीक है ना। इसके यहाँ पे प्ले है, आपको दिखा दूँ, ठीक है भैया। तो अभी इसको थोड़ा हिट करेंगे हम यहाँ से, बाहर से, पीछे से। ये देखिए पीछे से हिट करेंगे, काफ़ी ठोस रॉड है। इधर से मारेंगे तो अपना फेस ख़राब हो सकता है, फिटिंग में लीकेज की दिक्कत आ सकती है। तो भैया फिर से हम यहाँ पे चोट मारेंगे इसको पकड़ करके। यहाँ से पकड़े थोड़ा सा, चोट यहाँ पे पकड़ेंगे और यहाँ पे रखेंगे और नीचे से दूसरे भाई को बोलेंगे चोट मारो। चलो चोट मार रहा हो, बढ़िया चोट मारी यहाँ पे, ठीक है ना। पकड़ा उसने, तो यहाँ पे चोट मारेंगे तो ये निकल आएगा बाहर, ठीक है भैया। तो जितनी चोट मारेंगे उतना खुलेगा, ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना कि अपना नुकसान हो जाए या कुछ टूट जाए। हल्की हल्की चोट लगानी है। तो देखो भैया ये सारा अपना आ गया बाहर, ठीक है भैया। तो अब इसके अंदर देखिए कितनी प्ले है, अब यहाँ पे दिखाऊंगा आपको मैं। पहले ज़्यादा वो हो रहा था, ठीक है ना। ये बैरंग 2 होते हैं, 3 बैरंग हो गए टोटल, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा प्ले है। अभी हम इसको निकालेंगे बैरंगों को बाहर, ठीक है भैया। और ये बैरंग निकाल लिए भाई हमने बाहर, ठीक है ना। ये देखिए पूरा शापट बाहर आ गया है। तो ये बैरंग की हालत देख पा रहे हो आप, कुछ ऐसे होता है, ठीक है ना। सिंपल से हमने इसको नीचे धरती पे मारा ऐसे उल्टा करके, तो ये बाहर आ गया। तो भैया ये देखिए बैरंग पूरा, ये देखिए पूरा बैरंग, ठीक है ना, ढीला पड़ा है। ऐसी ये वाला देख पा रहे हो कितनी प्ले है। ऐसे मैं पूरा बॉडी में दिखा रहा था, उसमें नहीं आ रहा था, यहाँ पे देखिए। तो ऐसे आपको दिखाना मुश्किल था, ऐसे अच्छा लग रहा है, आपको समझ में भी आ जाएगा कि पूरा ओपन करके आपको दिखाया जाए। तो इसकी हालत देखिए अंदर से कितनी ज़्यादा कट चुकी है। और ये सील हम नहीं डालेंगे, सील नंबर एक बार देख लेते हैं। ये भी गलत डाला हुआ है, ताकि जो सील अपनी फ्राई व्हील के ऊपर अच्छे से पकड़ नहीं कर रही है, ठीक है ना। पकड़ मतलब कि सील हो नहीं रहा है प्रॉपर, तेल इसलिए भी यहाँ से बाहर आता है। ये गैस कट देखिए कैसे उतर गया है, ठीक है। किसी भाई ने थोड़ी सी और मेहनत कर लेता, बैरंग वगैरह डालता, तो ये नौबत ना आती, है ना। तो ये देखिए इधर वाला गैस कट पूरा काम किया है बंदे ने, लेकिन क्या बोलें अब, चलो छोड़ो। जो हमारे पास आया अब तो हमने अच्छे से बनाना है इसको। तो पावर है, गैस कट वगैरह इसके हम उतार देंगे, अच्छे से सफाई करेंगे इसकी अंदर से बाहर से। ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई कर ना पाए इसको, बहुत अच्छा ईजिली और बढ़िया है। आपको दिखा भी रहा हूँ मैं तो कैसे कैसे होना है काम इसका। तो इसको हम मोटा मोटा पहले उतार लेते हैं सारा गैस कट। तो उसके बाद आते हैं हम भाई अपने कनेक्टिंग रोड के ऊपर। अभी देखिए पिस्टन का हम साइज़ वगैरह देखेंगे। अभी इसकी हालत देख रहे हैं हम, पूरा मायना करेंगे हम इसमें करना क्या है, कैसे होगा, ठीक है भैया। तो ये इसका पिस्टन है। तो देखिए पिस्टन ज़्यादा ख़राब नहीं है, लेकिन हो चुका है, लाइनें काफ़ी डल चुकी हैं। ये तो पिस्टन इसमें नहीं चलेगा, इसमें ओवर साइज़ का पिस्टन हम डालेंगे। पहले हम इसको स्केल से वर्नियर से नाप लेंगे कितना। वैसे स्टैंडर्ड का है, स्टैंडर्ड मतलब जो भी इसका कंपनी ने दे रखा है स्टैंडर्ड साइज़ वो उसी का है। इसमें बोर नहीं हुआ कहने का मतलब, ठीक है ना। अभी इसमें हम बोर करवाएंगे तो इसमें 2 mm एक्स्ट्रा मेरे को लग रहा है मिलेगा अभी जितने का पिस्टन होगा। तो बाकी स्लीव वगैरह तो नहीं लग रही है, तो इसमें बोर करके पूरा सेट बना देंगे नए वाला, ठीक है। तो अभी एक बार साफ़ करके आपको इसको भी दिखा देता हूँ मैं। इसके अंदर कैसे लाइनें देख पा रहे हो कितनी ज़्यादा कटी हुई है, स्लीव अंदर से वो कट बने हुए हैं, देख पा रहे हो आप। वहाँ पे एकदम से कट बने हुए हैं, पिस्टन ने बांधा है, नाच नाच के इसको कर दिया है ख़राब। तो ख़राब होता है भाई ओवर चलने से, तेल पानी टाइम पे चेंज ना करने से, ठीक है ना। तो पूरा बाल्ब वगैरह नहीं लगवाया हुआ था उसके कारण, ठीक है, मेंटेनेंस नहीं है उसके कारण हो रहा है ये, ठीक है भैया। तो ये है इसका अंदर से, ठीक है। हमने इसको पूरा वॉश कर देंगे अच्छे से। वॉश करने के बाद आपको बैरंग वगैरह सारा दिखाऊंगा। तो ये देखिए बैरंग वगैरह हमने सारे निकाल लिए इसके। ये बैरंग है इसका, ये बैरंग है इसका, ये भी प्ले वाला ही है। पुराने बैरंग ही दिखा रहा हूँ अभी मैं आपको, ठीक है ना। ये भी पुराना बैरंग है, ये इसकी सील है, ठीक है ना भैया। तो आपको मैं अब दिखाऊंगा सील कैसे करनी थी। ये इसका हेड है जो इसके हमने अभी काम करना है इसके ऊपर, ठीक है ना भैया। तो यही उसका पिस्टन है, लाइनें ये देख पा रहे हो यहाँ पे अब अच्छे से दिख रही हैं आपको। तो पिस्टन भी कट चुका है, तो फिर से स्लीव आ गई है। तो फिर से आपको दिखा रहा हूँ भाई, इसलिए इतना क्लियर कर रहा हूँ कि आपको पता चल जाएगा एक पार्ट के बारे में, कि रिपीट नहीं कर रहा हूँ मैं। ये मेरा टूल है भाई,
तो अभी मैं हेड का काम करने वाला हूँ। तो देख पा रहे हो ये टूल मैंने बनाया हुआ है, इसको कैसे काम करना है इसके ऊपर आपको दिखा दूँ। तो ये मेरा जुगाड़ बनाया हुआ है, ठीक है ना। ये बैरंग है, तो ये कुछ नट हैं, ठीक है ना। अभी मैं इसको इसके ऊपर डालूँगा ऐसे करके, ऊपर से इसको ये डाल दिया। तो इधर से मैं एक बैरंग डालूँगा इसके साथ में यहाँ पे, ठीक है ना भैया। तो इसको थोड़ा होल्ड कर दूँ, यहाँ पे ये बैरंग डाल दिया मैंने, और ये वाशर, ठीक है ना। वाशर डाल दूँ पहले, तो उसके बाद डालूँगा बैरंग, अब लगाऊँगा नट में, ठीक है ना। इसके ऊपर नट लगा के इसको कर दूँगा चेक नट। चेक नट मतलब डबल करके लॉक लगा दूँगा मैं। तो मेरे को नहीं लग रहा आज से पहले आपको किसी ने ये बाल्ब की शीट बनानी सिखाई होगी, हेड का काम करना सिखाया होगा। तो भाई देख लीजिए कैसे होता है, ठीक है ना। कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है, कुछ नहीं है, बहुत ही ईजिली काम हो जाता है अच्छे से। तो मैं इसको एक बार यहाँ रख देता हूँ, ऑयल को, अपने कैमरे को सेट कर देता हूँ। तो ये हमने कर दिया कैमरा यहाँ पे सेट। तो अभी आपको मैं दिखाता हूँ, ठीक है ना भैया। तो ये हमने टाइट कर लिया इसको अच्छे से। कैमरा हमारा वहाँ पे सेट नहीं आया, तो इसको ऐसे ही करना पड़ा हमारे को, ठीक है ना। तो इसको देखिए, अब ये वाला हम इसमें पाना यहाँ पे देखते हैं लगा करके। तो देखिए ये लग गया। अभी इसमें हम इसको घुमाएंगे, ठीक है ना। घुमाना है राउंड, जैसे क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, आपकी इच्छा है जैसे मर्जी घुमाओ। तो हमने उसको पकड़ के उधर से टाइट कर दिया। अभी हम इसको और टाइट कर देता हूँ। अभी इसको हमने घुमाना शुरू कर दिया। तो देखिए नीचे से घूम रहा है, तो उसकी शीट बन रही है उधर से, ठीक है ना। जैसे जैसे हमने इसको घुमा रहे हैं उसकी शीट बन रही है। तो अभी एक काफ़ी बार इसको घुमाऊंगा मैं, जब मेरे को महसूस हो जाएगा कि शीट बन गई होगी, तब इसको मैं खोल दूंगा। खोल के फिर मैं दूसरा चेक करूंगा और उसका शीट बना है नहीं बना। तो देखिए ये इसके वाल होते हैं, तो ये वाल होते हैं इसके, है ना, बनाए जाते हैं, देख पा रहे हो। इसके बाद कॉर्नर वगैरह पूरे एज ख़त्म कर दूंगा, इसको राउंड शेप दे दूंगा पूरे अच्छे से। तो ये मेरा वाल बन जाएगा। तो ये मैंने कुछ बना लिया ऐसा, तो ये मेरा पूरा शीट के बराबर बैठ चुका है, ठीक है ना। उसके बाद अभी मैं ये देखिए नीचे भी शीट मेरी बन चुकी है, देख रहे हो एकदम अच्छे से शीट बन गई है। अब ये मेरा बाल बन गया है। तो इसके ऊपर मैंने स्प्रिंग डालना है, और यहाँ से एयर जाती है, तो यहाँ से भी ये स्प्रिंग वगैरह इसको टेम्पर्ड दोनों एक जैसे इसके रखने होते हैं, ठीक है ना। ये कुछ ख़राब था, मैंने नए डाल रहा हूँ साथ में मिला करके, जो अच्छे वाले। तो ये डाल के यहाँ पे मैं कर दूँगा इसको अच्छे से फिट, ठीक है। तो चेक करूँगा पहले कौन किसका था। तो ज़्यादा ओवर साइज़ भी नहीं लगा देना है, देखो फ़र्क है चूड़ियों में, गलत नहीं लगाना है। जैसे खोले हो अच्छे वाला वैसे ही खोलना है। इसका ये फेस एकदम अंदर रहना चाहिए, ठीक है ना। दूसरा मोटे वाला बाहर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ये छोटे वाला है तो ये अंदर ही रहना है, यहाँ पिस्टन चलना होता है। तो इसको पूरा प्रॉपर देखिए अंदर में टाइट कर दिया है। शीट हमारी बन गई थी, तो इसको हम लॉक कर देंगे। अभी आ गई है दूसरे की बारी। देखिए ये भी अच्छे से हो रखा है पूरा साफ़, ठीक है ना। मैंने दोनों कर लिए हैं आपको दिखाने के लिए। अभी मैं अपना लगा करके चेक कर रहा हूँ, ठीक है ना। अभी ये वाली शीट भी अच्छी है, तो इसका मैं बना रहा हूँ बाल को दूंगा अच्छे वाली शेप। तो एक तो मेरा रेडी हो गया है, ठीक है ना, दिखाने के लिए आपको दिखा दिया हूँ, ये रेडी हो गया है मेरा। अब इसी का साइज़ लेकर के मैं दूसरा बाल बना लूँगा, ठीक है ना भैया। तो ये स्टैंडर्ड साइज़ में कटा हुआ मिलता है अपने को, ठीक है ना, कटा हुआ मिलता है। तो स्प्रिंग का बहुत बड़ा महत्व है स्प्रिंग का भी। आप ज़्यादा लंबा और ज़्यादा हार्ड मत डालिए, नॉर्मल सा डालिए, और इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है कि इसकी गंदगी, ठीक है ना, कपड़े से अच्छे से साफ़ कर लेना है कि गंदगी इसकी अंदर ना जाए, ठीक है ना, दोबारा अपना वो ख़राब ना करे। अभी हम करेंगे आउटपुट वाला, ठीक है ना। ये हो गया इनपुट वाला साफ़, अपना क्लियर हो गया है। तो इसको अच्छे से करके अब ये वाला बाल इसमें डाल रहा हूँ मैं, ठीक है भैया। तो ये डाल दिया बाल हमने इसके अंदर, तो ये रेडी हो गया। तो इसके अंदर ये देखिए बाल मैंने बना लिया, उसको ग्राइंड करके सेटिंग करके इसकी बाल की शीट बनी हुई अच्छे से। तो देखिए इसके अंदर डाल दिया मैंने। अब ये डालूंगा मैं स्प्रिंग, ठीक है। अभी इसका लगाएंगे लॉक, ठीक है। नट लगा लो, चेक नट लगा लो, जो आपको बोल रहा है और बोलिए। और इसको लगा दिए अच्छे से, ठीक है ना। और इसको हल्की हल्की चोट मार करके टाइट कर देना है। चाबी लगा के करना है, चाबी लगा के कर सकते हो, लेकिन चोट मारनी है बड़े ध्यान से। नीचे फेस ख़राब नहीं होना चाहिए, ये वाली साइड कोई भी, इधर से बिल्कुल साफ़ रहना चाहिए। और ये जो हल्की सी प्ले दिख रही है, चल चल के हम इसको फ्री छोड़ेंगे तो उसमें ये बिल्कुल ही बढ़िया हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसको करने के लिए आपने दिखा दिया टूल भी आपको। तो ये हो गया अपना पूरा रेडी हेड भी, ठीक है। इसकी जाली निकालेंगे, अब जाली निकाल के इसमें दूसरी जाली डाल देंगे, या इसको क्लीन करके डालेंगे ताकि जाली का कोई भी तार या कुछ भी टूट करके बीच में ना आए,
ठीक है भैया। अभी हम आ गए हैं खराद वाली मशीन के ऊपर। ये हमारी स्लीप पड़ी है, तो अब इसमें हम कर देंगे बोर यहाँ पे, ठीक है ना। ये हमारा बोर होके आ गया सामान सारा, तो ठीक है भैया। ये हमारे बैरंग है तीनों अच्छे वाले, ठीक है ना, तीनों बैरंग हो गए हैं। और ये हमारे रिंग हो गए हैं, ये सील हो गई है हमारी, इसके लॉक हो गए हैं, ये इसका पिस्टन हो गया है, ठीक है ना। तो भाई ये इसकी कनेक्टिंग रॉड का बुश हो गया। ये पुराना बैरंग है, इसको कर देंगे साइड में। अभी हमारा सारा सामान रेडी है। ये हमारी रॉड पड़ी है क्रैंक को, ठीक है ना, क्रैंक बोल दो इसको। तो हम इसके पहले बैरंग ठोक लेते हैं अपने, ठीक है भैया। तो ये बैरंग पहले डाल लेते हैं इसके अंदर, ठीक है। ये बैरंग यहाँ पे आएगा, बड़ा वाला यहाँ पे आएगा, ठीक है भैया। तो ये हमारा बन गया, सारा सामान रेडी है। तो हम इसको करना है रेडी और, ठीक है ना। सामान रेडी कर लिए हैं, सारे गैसकेट वगैरह हमारे पास सामान आ गया है। तो चलो फटाफट हम इसको कर लेते हैं फिट। हेड भी रेडी है, ठीक है। ये चलो ब्लॉक वगैरह सारा, स्लीप वगैरह सारा साफ़ हुआ है, ब्लॉक भी, ठीक है ना। ब्लॉक हमने अभी देखिए बैरंग इसमें डाल दिए हम, इसकी सीलें निकाल दी हैं हम। एक साइड की रखे हैं, बाहर की साइड की सीलें रखा हूँ मैं, इसकी दोनों निकाल दी हूँ, ठीक है ना। बैरंग ठोक दिए हैं। अब इसके अंदर जाएगी हमारी क्रैंक, ठीक है ना। क्रैंक को अच्छे से लेके डाल के हल्की हल्की चोट लगाएंगे, तो ये हमारा हो जाएगा अच्छे से फिट। ये बैरंग यहाँ पे आएगा अपना, ठीक है ना भैया। तो चलो कर लेते हैं फिट इसको। अभी हमने यहाँ पे रख के अपने, हमारे पास पुरानी स्लिप पड़ी थी किसी जनसेट की, तो उसमें हमने ठोक के ये देखिए इसको बैरंग को एकदम कर दिया सेट। ये बैरंग हम यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है ना भैया। तो पूरा अच्छे वाला काम कर रहे हैं, तुम भी देखिए। तो ये देखो पूरा सेट हो गया, सील भी डाल दी हम नई वाली, ठीक है ना। डालने के बाद ये हो गया हमारा पूरा रेड सेट। तो अभी हम इसमें गैसकट वगैरह डाल के बॉन्ड वगैरह लगा करके सेट कर दिए हैं। अभी हमारे आ गया बारी स्लीप। तो नॉर्मल सी बात है, वो जैसे जैसे खोले थे वैसे वैसे फिट कर देंगे। अभी हमने कटर की मदद से थोड़ा थोड़ा रिंग को हल्का हल्का ग्राइंड किया है, ता जो ओवर थे, ठीक है ना। अभी हम इसके ऊपर तेल लगा करके इसको बिठा देंगे अच्छे से, ठीक है ना। नॉर्मल सी बात है, कट के सामने कट नहीं रहना चाहिए। उल्टी साइड कर दो एक कट दूसरी साइड कर दो, सामने हो गए तो गड़बड़ होगी अब, ठीक है ना। तो चलिए हम इसको तेल लगा कर ऑयल लगाएंगे, ऑयल लगा करके फिट करेंगे रिंग। नॉर्मल सी बात है, जैसे हम दूसरी गाड़ियों का काम करते हैं वैसे ही करना है। कोई इजीली काम करना, धक्का मुक्की नहीं करना। रिंग नहीं बैठ रहे हैं तो अच्छे से बैठाइए। ये हो गया हमारा फिट, ठीक है भैया। तो वीडियो भी बनाना है। ये हमारा हो गया रेडी सारा, ठीक है ना। अच्छे से काम कर रहा है, जैसे जैसे खोले थे वैसे वैसे फिट कर दिया। यहाँ पे कोई प्ले नहीं है अब, ठीक है ना। इस वाले को खोल के यहाँ पे हम पाइप वगैरह लगा करके वेल्डिंग करवा के यहाँ पे डाल देंगे। तो ये हमारा हुआ रेडी, सारा हमने लॉक वगैरह डाल के सेट कर दिया। अब इसके अंदर हमने तेल वगैरह डाल करके सेट करना है, ठीक है ना। ये तेल देखिए हमारे पास, आप कोई भी तेल ले सकते हो, डीजल इंजन का डाल दो, ठीक है। 40 नहीं डालना है, पेट्रोल गाड़ी का नहीं डालना है, डीजल का डालिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कुछ नहीं होने वाला इसको। हम यही काम करते हैं, ठीक है ना। आज तक कभी ख़राब की ऑप्शन आई नहीं है। आप मेंटेनेंस नहीं कर रहे हो, कभी चेंज नहीं करा रहे हो, तब हो रहा है। पूरा रेडी हो गया जी, हेड भी हमारा। तो रेडी होने के बाद देखिए पूरा इसकी ये साउंड आप सुन सकते हो कितना अच्छा ये करने लग गया। पहले काफ़ी ज़्यादा साउंड भी नहीं आ रही थी और आवाज़ आ रही थी बैरंग की, तो बिल्कुल ही बंद हो गया। अभी हम इसको प्री चालू करेंगे, अपने इस कंप्रेसर के ऊपर इसको उतारेंगे और इसको चालू करेंगे, ठीक है भैया। तो हमने सारा रेडी कर लिया है, तो इसको एक बार निकाल लेते हैं बाहर। इसका पाइप भी एक ख़राब था, इसको भी करेंगे रेडी। तो देखिए हमने इसको चालू छोड़ दिया है, तो अच्छे से काफ़ी काम कर रहा है ये, ठीक है भैया। तो इसका ये सारा हमने रेडी कर लिया है, पाइप वगैरह बना करके देंगे हम, ठीक है, कस्टमर को। तो ये चल रहा है, इसको हम 1-1.5 घंटा चलाएँगे। काफ़ी चलने के बाद हम इसको करेंगे रेडी। तो ये थोड़ा सा इसमें से तेल की वो आ रही है प्रेशर, जो मैंने बोला था वहाँ बना के लगाना है हमें। तो यहाँ पे देखिए इसको हम करेंगे रेडी, पाइप वगैरह भी लगाएंगे। तो पाइप हमने लगा दिया, देखिए यहाँ पे प्रेशर अब कितना अच्छे से बन रहा है। तो भाई वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर जरूर कर देना, ठीक है। हम ऐसे चैनल पे अपना कुछ ना कुछ आपके रिलेटेड बनाते रहते हैं। आप मिस्त्री हो या आप ऑनर हो, कोई भी चीज़ के इसके रिलेटेड, और हमारे से DM करिए हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे।